الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الْإِمَامُ ضَامِنٌ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھ لے ایک مرتبہ اللهم صل على محمد في اول كلامنا اللهم صل على محمد في اوسط كلامنا اللهم صل على محمد في آخر كلامنا گزشتہ جمعہ کو آپ کے سامنے یہ ذکر کیا گیا تھا کہ آج کے مجلس میں قرآت خلف الامام کے متعلق مسئلہ بیان کیا جائیں گا قرآت خلف الامام فقہ کی کتابوں میں اور ائمہ کرام کے مابین بہت مشہور مسئلہ ہے اور سب کے پاس الحمدللہ اپنے اپنے دلائل ہیں کسی نے کسی دلیل کو لیا اللہ کے رسول کے حدیث کو پکڑا اور اس پر سوار ہو گئے اور اس پر عمل پیرا ہو گئے بس کوئی اپنے دلیل کو صحیح سمجھتا ہے کوئی اپنے دوسری دلیل کو صحیح سمجھتا ہے اب ہم سے بڑوں نے ہمارے ائمہ کرام ائمہ مجتہدین جو گزرے ہیں انہوں نے محنت کر کے قرآن و حدیث پر غور و فکر کر کے جو دلائل سے استنباط کیا ہے مسئلے کو وہ دلائل آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے انشاءاللہ تو سب سے پہلے تو یہ سمجھے کہ قرآت خلف الامام اس مسئلے کا نام کیا ہے کسے کہتے ہیں قرآت خلف الامام میں نے گزشتہ مجلس میں ہر ایک لفظ کا الگ الگ ترجمہ اور معانی بھی بتا دیا تھا قرآت کہتے ہیں پڑھنا خلف کہتے ہیں پیچھے اور امام کہتے ہیں امام کو امام کے پیچھے پڑھنے کا مسئلہ پیچھے پڑھنے کا مطلب امام کے پیچھے پڑھ جاؤ وہ والا مسئلہ نہیں کہ کہاں جا رہے کدھر بیٹھ رہے کدھر اٹھ رہے کیا کھا رہے کیا سو رہے امام کے پیچھے پڑھ جاؤ وہ والا مسئلہ نہیں امام کے پیچھے پڑھنے کا مسئلہ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے یا نہیں پڑھنا ہے یہ والا مسئلہ ہم انشاءاللہ آج کے مجلس میں سمجھتے ہیں سمجھیں گے نا انشاءاللہ سب سے پہلی بات میں ائمہ اعظم کے اقوال آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ ان کا مسلک کیا ہے چار ائمہ ہیں جن کو امت کا اکثر طبقہ فالو کرتا ہے جن کے اتباع کرتا ہے جن کے پیچھے چلتا ہے حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ان کو ماننے والوں کو حنفی کہتے ہیں امام مالک رحمت اللہ علیہ ان کے اتباع کرنے والے کو مالکی کہتے ہیں امام شافعی رحمت اللہ علیہ ان کے اتباع کرنے والوں کو شافعی کہتے ہیں اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ان کے اتباع کرنے والوں کو حنبلی کہتے ہیں جو کہ آج سعودیہ کے اندر حنابلہ کا مسلک چلتا ہے اکثر و بیشتر صرف سعودیہ میں ورنہ باقی تمام جتنے ممالک ہیں اکثر و بیشتر زیادہ فیصد
जिसकी जिस इमाम की इत्तेबा की जाती है वो इमाम है अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। इसलिए कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत बेहतरीन और बहुत काबिल शागिर्द अता फरमाए थे, जिन्होंने इमाम अबू हनीफा के मसलक को आगे बढ़ाया। बाकायदा उनके मसलक को और उनके मसाइल को उन्होंने इस्तेमबाद किए हुए कुरान और हदीस से इश्तिहाद किए हुए जो मसाइल हैं उसको बाकायदा किताब की शक्ल देकर उम्मत के सामने उसको राइज किया, इसीलिए उनका मसलक ज़्यादा चला। तो पहले इनके जो रुझानात हैं, इनका जो कौल है मैं आपके सामने बयान करता हूँ, फिर इनके अपने अपने दलाइल हैं। हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक इमाम के पीछे मुक्तदी खामोश रहेगा, चाहे वो नमाज जहरी हो चाहे वो नमाज सिर्री हो। सिर्री नमाज के अंदर मगरिब और ईशा की तीसरी और चौथी रकात भी आ गई सिर्री नमाज में। तो इमाम अबू हनीफा का मसलक क्या है बोलो? इमाम के पीछे मुक्तदी कुछ नहीं पढ़ेगा, कुछ नहीं का मतलब क़याम की हालत में रुकू और सजदा और कायदा ये वाले जो तस्बीहात है वो तो पढ़ेगा, वो मसनून है, लेकिन किरात खलफल किरात जिसको कहते हैं तस्बीहात को किरात नहीं कहते। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल ये है कि इमाम के पीछे मुक्तदी चाहे जहरी नमाज हो चाहे सिर्री नमाज हो, दोनों नमाजों के अंदर चाहे पांचों नमाजें आ गए उसमें कैसा खड़ा रहेगा? खामोश खड़ा रहेगा। दलाइल क्या है आगे आ जाएंगे इंशाल्लाह, कुछ पढ़ेगा नहीं। इमाम मालिक और इमाम अहमद बिन हम्बल रहीमहुमुल्लाह इन दोनों का मसलक ये है कि जहरी नमाज में मुक्तदी इमाम के पीछे खामोश खड़ा रहेगा और सिर्री नमाज में मुक्तदी इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ेगा, सिर्फ सूरह फातिहा, इसके अलावा आगे कुछ और किरात नहीं करेगा। तीन आइम्मा का मसलक समझ में आ गया सीधे साधे अंदाज में। चौथा हज़रत इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह वो फरमाते हैं कि चाहे सिर्री नमाज हो चाहे जहरी नमाज हो मुक्तदी इमाम के पीछे सूरह फातिहा की तिलावत करेगा, उसके बगैर उसकी नमाज ही नहीं होगी। किसका मसलक है? इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह। आसान अल्फाज समझ में आ गए आपको? इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि नमाज कोई भी हो मुक्तदी इमाम के पीछे खामोश रहेगा, इमाम शाफी कहते हैं नमाज कोई भी हो मुक्तदी इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ेगा। इमाम मालिक और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का मसलक क्या है? जहरी में खामोश रहेगा, सिर्री में क्या पढ़ेगा? सूरह फातिहा की तिलावत करेगा। मसलक के अहले हदीस के मानने वाले उनका भी ये कहना है कि इमाम के पीछे मुक्तदी सूरह फातिहा पढ़ेगा, चाहे वो जहरी नमाज हो चाहे सिर्री नमाज हो, जैसे कि इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह ने फरमा दिया। काश ये कह देते कि इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है तो हम भी उनकी इत्तबा कर देते, अलग से अपना रास्ता नहीं निकालते। इसलिए कि जब इमाम शाफई ने मेहनत करके अपने इल्म और अपने जद्दोजहद के साथ अपनी इस्तेआत के मुताबिक अपने उलमाए कराम अपने बैठने उठने वाले और अपने असातिज़ाए कराम से सीखने वाले इल्म के मुताबिक उन्होंने ये मसला जब इस्तेमबाद किया है तो ऐसा नाजुक मसला तो नहीं होगा। जो मसला जो दलील जो रिवायत इन्होंने पकड़कर जो मसला सबके सामने लेकर आए आप वही रिवायत पकड़ रहे हैं, लेकिन कैसे? अपने अकेले अकेले एतबार से। इमाम शाफी हम ही किसी इमाम को नहीं मानते, हम किसी इमाम को नहीं मानते, मसला वही है। मसला क्या है? वही है। हालांकि हमारे बड़ों ने हमारे अइम्मे मुज्तहिदीन ने सारे अक्सर व बेशतर मसाइल का इस्तेमबाद करके उम्मत के सामने मेहनत करके पेश करके चले गए, बस हमको उम्मत के सामने उसको बयान करना है। तो इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह इमाम मालिक इमाम अहमद इमाम अबू हनीफा चारों का मसलक आपके सामने आ गया। जो हजरात कहते हैं कि मुक्तदी को इमाम के पीछे सूरह फातिहा की तिलावत करनी चाहिए, करना ही चाहिए, तो उनकी दलील क्या है? बुखारी शरीफ की हदीस है, वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब,
ला सलात लिमन लम यकरा बिफातिहतिल किताब, उस शख्स की नमाज ही नहीं जो सूरह फातिहा ना पढ़े। जो शख्स नमाज में सूरह फातिहा ना पढ़े उस शख्स की नमाज होती ही नहीं। ये दलील एक कुरान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को अपनी किताब में जिक्र फरमाया है। ये दलील को, ये हदीस को सामने रखकर वो कहते हैं कि मुक्तदी को चाहिए कि इमाम के पीछे क्या करें, सूरह फातिहा की तिलावत करें। बात समझ में आ गई, ये दलील समझ में आ गई, अच्छी मजबूत दलील लग रही ना कि अल्लाह के रसूल की साफ साफ हदीस है कि ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब, के उस शख्स की नमाज ही नहीं होती सिरे से जो इमाम के पीछे सूरह फातिहा ना पढ़े। जो सूरह फातिहा नमाज में ना पढ़े उसकी नमाज ही नहीं। तो उन्होंने फतवा लगा दिया और ये मसला उम्मत को बता दिया कि अब हर इंसान को नमाज के अंदर सूरह फातिहा पढ़नी चाहिए, चाहे वो इमाम हो, चाहे मुक्तदी हो, चाहे मुनफरिद हो, चाहे मसबूक हो, चाहे कोई भी हो। अभी इस हदीस का हम जवाब देते हैं। हम अपने दलाइल पेश करने से पहले इस हदीस को थोड़ा खोलते हैं, इसका जवाब पहले देते हैं। ये जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की हदीस आप लोगों ने बयान फरमाई है, ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब, ये हदीस का मतलब ये नहीं कि नमाज ही नहीं होती है। इस हदीस का मतलब बहुत सारे मतालिब है। एक मतलब ये है कि ये हदीस सबसे पहले तो हम कौन कहता है कि कौन सी नमाज बगैर फातिहा के है, बताओ कौन कहता है कौन सी नमाज ऐसी है जिसमें फातिहा नहीं सिवाय सलात जनाजा के। चाहे नफिल नमाज हो, चाहे सुन्नत हो, चाहे वाजिब हो, चाहे फर्ज हो, चाहे फजर हो, जोहर असर मगरिब ईशा, कोई भी नमाज ले लो, हम भी नहीं कहते कि उसके अंदर सूरह फातिहा ना पढ़ी जाए। तमाम नमाजों के अंदर सूरह फातिहा पढ़ी जाती है। फर्क यह है कि जमात के साथ जब पढ़ी जाएंगी तो इमाम तो पढ़ता ही है ना। तो इस हदीस का ताल्लुक किसके साथ है? इमाम के साथ है, मुक्तदी के साथ नहीं है। और वो ये जो जुमला कह रहा हूं इसकी दलील भी अल्हम्दुलिल्लाह अहादीस के रोशनी में आगे उसको बयान किया जाएगा। तो बस आप इतना समझ लिए कि ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उस शख्स की नमाज ही नहीं है जो क्या ना करें, सूरह फातिहा ना पढ़े। तो ये मुनफरिद जो अकेला नमाज पढ़ रहा है, ये उसके साथ और इमाम, इन दोनों के साथ खास है। इमाम भी अगर सूरह फातिहा ना पढ़े तो किसी की भी नमाज नहीं होगी, पहली बात। दूसरी जो आपने दलील पेश की है, दूसरा जवाब इसका, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब, कि उस शख्स की नमाज ही नहीं है जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी, तो इसका मतलब यह है कि नमाज का जो हुस्न है, जो खूबसूरती है, जैसी पढ़नी चाहिए थी आपने वैसी नमाज नहीं पढ़ी। आपकी नमाज तो हो गई लेकिन अधूरी है। नमाज क्या है? अधूरी है, लंगड़ी नमाज है, मुकम्मल नमाज नहीं है। लेकिन नमाज तो क्या हो गई, सजदे से करने से उसका अधूरापन क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा। अभी मैं इसको भी एक हदीस के साथ समझाता हूँ। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपने हदीस सुनी होंगी, ला ईमान लिमन ला अहद ला, ला ईमान लिमन ला अमानत ला। क्या फरमाया आका ने? उस शख्स का ईमान ही नहीं है जिसमें वादों का पासो लिहाज ना हो, उस शख्स का ईमान ही नहीं है जिसके अंदर अमानतदारी ना हो, जिसमें क्या ना हो, अमानतदारी ना हो, जिसमें अमानतदारी नहीं उसमें ईमान ही नहीं, अल्लाह के रसूल की हदीस है। अब मार्केट में बहुत सारे लोग ऐसे चलते हैं जिसके अंदर अमानतदारी नहीं है, जो बेईमानी करते हैं, जिसके पास वादे का कोई पासो लिहाज ही नहीं है। वादा करते हैं जनवरी का, लेकिन उसको पूरा करते हैं कब, दिसंबर में, पूरे एक साल का फासला है। तभी इसके अंदर उसने वादे का लिहाज रखा, बल्कि वादे की खिलाफ वर्जी की है, तो क्या कहेंगे हम, फतवा लगा देंगे कि बंदा काफिर हो गया? नहीं ना। हालांकि अल्लाह के रसूल करे वो शख्स ईमान वाला ही नहीं है जिसमें अमानतदारी नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि उसके अंदर ईमान का हुस्न नहीं है। उसका ईमान तो है, ईमान वाला तो है, लेकिन अधूरा ईमान है। कैसा ईमान है?
अधूरा ईमान है। तो जैसे इस हदीस का मतलब है कि अमानतदारी नहीं है तो ईमान नहीं है, तो इसका मतलब ये कि ईमान तो है जो असल ईमान होना चाहिए, लेकिन ईमान का जो हुस्न है, जो खूबसूरती है, मुकम्मल ईमान जो है वो नहीं है, अधूरा ईमान है। मुकम्मल ईमान होने के लिए उसको इन सिफात को अपनाना ज़रूरी है। तो इसी तरह ला सलात लिमन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, उस शख्स की नमाज ही नहीं है तो इसका मतलब ये है कि मुकम्मल नमाज नहीं होंगी, नमाज होंगी लेकिन अधूरी होंगी। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस का मतलब हो गया। दो जवाब समझ में आ गए। तीसरा जवाब, ला सलात लिमन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब, आप जो इमाम बुखारी इमाम बुखारी इमाम बुखारी इमाम बुखारी की हदीस बयान करते हो ना, ये रिवायत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने तो बयान फरमाई है, लेकिन इसी अल्फाज के साथ इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने ये हदीस को दूसरे अल्फाज में नकल किया है। अल्फाज यही है लेकिन हदीस के अंदर एक टुकड़ा और आगे बढ़ाया गया है। एक टुकड़ा क्या किया है और आगे बढ़ाया गया है। बाज दफा होता है ना ऐसा कि बाज सहाबा इकराम है जिन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातों को सुना, लेकिन रिवायत बयान करने में एक सहाबी है जिन्होंने रिवायत बयान की, वाकिया मुकम्मल वही बयान किया लेकिन अल्फाज ऊपर नीचे। एक सहाबी ने बयान किया वाकिया वही है लेकिन अल्फाज क्या है ऊपर, अल्फाज के अंदर ऊपर नीचे हो जाता है। ये रावियों का इख्तलाफ कहते हैं, रावियों का इख्तलाफ इसे कहते हैं। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक हदीस बयान फरमाई, आपने उसको ले लिया, क्या मुस्लिम शरीफ में इमाम मुस्लिम ने जो हदीस बयान फरमाई है वो हदीस नहीं है? वो हदीस क्या है मुकम्मल? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला सलात लिमन लम यक्रा बिफातिहतिल किताब फसाइदा, उस शख्स की नमाज ही नहीं है जो सूरह फातिहा के साथ किरात भी ना पढ़े, जो सूरह फातिहा के साथ साथ क्या ना करें आगे भी कुरान करीम की तिलावत न मिलाए। तो मुक्तदी के लिए भी और इमाम के लिए भी कोई भी हजरत इस बात पर कायल नहीं है, मुक्तदी के लिए खास तौर पर कोई भी हजरत इस बात पर कायल नहीं है कि वो सूरह फातिहा के साथ आगे भी तिलावत करें। इमाम तो इमामत कर रहा है और मुक्तदी सूरह फातिहा पढ़ रहा है, मुक्तदी सूरह फातिहा के बाद तुम लोग भी कहते हो कि सूरह फातिहा के आगे कुछ नहीं पढ़ना चाहिए, हालांकि अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, बिफातिहतिल किताब फसाइदा, सूरह फातिहा के साथ कोई और किरात ना मिला ले उसकी नमाज ही नहीं होती। तो तुम तो इस बात के भी कायल नहीं हो कि मुक्तदी आगे कुछ और मिलाए, तुम कहते हो कि सूरह फातिहा पर खामोश खड़ा रहे। तो उस वक्त में आप कहोगे कि फसाइदा वाली जो रिवायत है वो इमाम के साथ है, हम कहते हो वही रिवायत जो है इमाम के साथ है जो इमाम बुखारी ने और इमाम मुस्लिम ने बयान फरमाई है। बात समझ में आ गई इमाम? ये थोड़ी सी इल्मी बहस है, अपने आँखों को अपने दिल को और अपने दिमाग को थोड़ा सा जगा के बैठे थोड़ी देर के लिए। कैसा है, इस्लाही मजालिस होती है बहुत आसान होती है, लेकिन इस्लाही मजालिस के साथ का साथ साथ कुछ मजालिस ऐसी भी होती है जिसका ताल्लुक इल्म से होता है, वो भी हमें मालूम होना चाहिए ना। मसला क्या है मालूम हमारा कि उनके लोग जो है ना दलाइल याद रखते हैं, हमारे लोगों को दलाइल से कुछ लेना देना नहीं होता है। हाँ या ना बोलो, अरे वजह बता रहे ना, नहीं हाँ या ना बोलो, करना है कि नहीं करना है बोलो, करना है या नहीं करना है, हाँ ठीक है बस हो गया। अब कल के को किसी ने पकड़ के बोल दिया कि क्यों नहीं करना है, वो हमको नहीं मालूम, वो हमको अभी सामने वाला अगर तुम्हारे सामने अगर कुछ ऐसे उल्टे सीधे बातें बयान करेंगे तो तुम क्या हो, हाँ यार ज़बरदस्त ये नहीं मालूम था मेरे को। अरे जब मालूम करा रहे थे तो तब तो कह रहा था कि मुझे नहीं मालूम करना है, और तब तो कहा कि सिर्फ हाँ या ना में जवाब दे दो। तो इसीलिए दिल दिमाग आंखें ये तीनों चीज़ें क्या क्या रखो, थोड़ी देर के लिए थोड़ी देर के खुले रखो, समझने की कोशिश करो। आसान अल्फाज में समझा रहा हूँ, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा आपके। थोड़ी तवज्जो, थोड़ी क्या दो, तवज्जो दो। तो ये सामने वाले इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को दलील बनाकर उन्होंने क्या किया है, अपने मसले का इस्तेमाल किया है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया उस शख्स की नमाज ही नहीं जो सूरह फातिहा ना पढ़े, तो सबके लिए आ गए, ये बात उनकी मुकम्मल हो गई। आगे चलते हैं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का जो मसलक है, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का क्या मसलक है बोलो, मुक्तदी के लिए इमाम के पीछे खामोश, चाहे जहरी नमाज हो चाहे सिर्री नमाज हो, समझ में आ गई बात। अब उनकी उनकी जो दलील है वो क्या दलील है वो एक एक करके आपके सामने बयान करते हैं। चार पांच दलाइल हैं उनके, बहुत सारे होंगे लेकिन मैंने अपने इख्तियार में अपने इस्तेआत के मुताबिक जितनी होती थी जमा करके आपके सामने लेकर आया। सबसे पहली दलील,
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له امام فقراءه الامام له قراءه حضرت جابر بن عبد الله رضي الله عنه اس حدیث کے راوی ہیں اس حدیث کو بیان کیا ہے تین کتابوں میں بیہقی ابن ماجہ اور مؤتہ امام محمد بیہقی ابن ماجہ اور مؤتہ امام محمد رحمت اللہ علیہ یہ تین حدیث کی کتابوں میں اس حدیث کو نقل کیا گیا ہے حضرت جابر اس حدیث کے راوی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان لہو امام جس کا کوئی امام ہو فقراءۃ الامام تو امام کی قراءت اس کی قراءت ہو جائے گی صاف صاف الفاظ ترجمہ بھی میرے ساتھ میں آپ کرو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا کوئی امام ہو تو امام کی قراءت اس کی قراءت ہو جائیں گی ناصر ابن البانی یہ سلفی حضرات کا بہت بڑا عالم گزرا ہے بہت بڑے عالم تھے انہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے سلفی ہے لیکن انہوں نے اس حدیث کو کیا قرار دیا ہے صحیح اب ان الفاظ سے کیا سمجھ میں آ رہا آپ کے کہ امام نے قراءت کیا تو مقتدی کی قراءت کیا ہو گئی ہو گئی مقتدی کو الگ سے قراءت کرنے کی ضرورت نہیں ہے دوسری دلیل قرآن کریم کی آیت ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ سورہ اعراف کی آٹھویں پارے کے اندر سورہ اعراف میں قرآن کریم کی آیت ہے کہ جب قرآن کریم کی تلاوت کی جائے تو تمہیں چاہیے کہ اس کو کیا کریں سنیں اور خاموش کھڑا رہے لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے یہ آیت کا ترجمہ مکمل ہو گیا تمام مفسرین کا اس بات پر اجماع ہے کہ یہ آیت کریمہ نماز کے تعلق سے نازل ہوئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں ایک صحابی پیچھے قراءت کر رہے ہیں ایک قرآن کریم کی آیت نازل ہو گئی وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا جب قرآن پڑھا جائے تو تمہیں چاہیے کہ سنیں اسے اور خاموش کھڑا رہے تو یہ آیت کریمہ کے تعلق سے تفسیر ابن روح المعانی نے بھی اور تمام مفسرین نے اس بات پر اجماع کیا ہے کہ آیت کریمہ کس کے تعلق سے ہے نماز کے تعلق سے ہے کہ امام جب قراءت کرے تو ایک بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ فجر کی نماز ہے اور مغرب اور عشاء کی نماز ہے ان تینوں نماز میں امام جب قرآن پڑھ رہا ہے تو اس وقت میں تم لوگ سے کہا گیا مقتدیوں سے کہا گیا کہ کیا کرو سنو خاموش نہیں کیا کرو سنو لیکن جب ظہر اور عصر کی نماز ہے تب کیا کرو فَأَنصِتُوا خاموش کھڑے رہو قرآن کریم کی آواز آ رہی ہے تو اس وقت اس کو سنو اور جب نہیں آ رہی ہے تو اس وقت کیا کرو فَأَنصِتُوا خاموش کھڑا رہو لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ اللہ فرما رہے ہیں کہ تاکہ تم پر کیا کیا جائے رحم کیا جائے مقتدیوں سے کہا جا رہا ہے کہ تمہارے لئے خاموش رہنے میں اللہ کی طرف سے رحمت ہے اللہ کی طرف سے تمہارے لئے کیا ہے رحمت ہی رحمت ہے بات سمجھ میں آگئی یہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی دوسری دلیل ہے تیسری دلیل ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہے مسلم شریف امام مسلم نے اس حدیث کو نقل کیا ہے انما جعل الامام لأتم به جو شخص کسی کو اپنا امام بنائے تو تمہیں چاہیے کہ اس کی اقتداء کرے کیا کرے اقتداء کرے امام کو امام اس لئے بنائے جاتا ہے تاکہ اس کی کیا کی جائے اقتداء کی جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا کبر فاذا کبر فکبرو جب امام تکبیر کہے اللہ اکبر تو تم بھی کیا کہو اللہ اکبر واذا قرا فانصتو جب امام قرات کرے تو تمہیں چاہیے کہ کیا کرے فانصتو خاموش کھڑا رہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیا اور بھی آگے وَإِذَا قَرَا غَيْرِ الْمَغْزُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ فَقُولُوا آمین اور جب امام کہے غیر المغزوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ تو تم کیا کہو آمین کہو گویا کہ اللہ کے رسول نے وظیفہ بتا دیا امام کا وظیفہ سورہ فاتحہ قراءت ہے غیر المغزوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ کون پڑھیں گا امام پڑھیں گا تمہیں کیا کرنا ہے
फकूल आमीन, तुम्हें आमीन कहना है। तुम्हारा वजीफा वलज़्ज़ालीन नहीं है, तुम्हारा वजीफा आमीन है, और इमाम का वजीफा गैर मग़ज़ूब अलैहिम वलज़्ज़ालीन। वइज़ा रका फरकऊ, जब इमाम रुकू करे तो तुम्हें चाहिए कि क्या करे, तुम भी रुकू करो। वइज़ा सजद फसजुदू, जब इमाम सजदे में जाए तो तुम्हें भी चाहिए कि कहा जाए, सजदे में चले जाए फौरन इमाम के इत्तेबा में। ये नहीं कि इमाम साहब सजदे में चले गए फिर भी हजरत खड़े हुए, इमाम सजदे से उड़ गए फिर भी हजरत नहीं, वही इमाम साहब ने तीन ही मरतबा सुभान रब्बी अला कहा, मुझे तो जब तक 11 मरतबा पढ़ता नहीं तसल्ली होती नहीं है। जब तुझे तसल्ली होती नहीं है तो अलग से नमाज पढ़ता, इमाम के पीछे क्यों खड़ा हुआ है? इमाम जो कहे हम इमाम के ताबे हैं ना। अगर तू एक दफा भी सुभान रब्बी अला और सुभान रब्बी अज़ीम नहीं पढ़ेगा तब भी तेरी नमाज हो जाएगी, इसलिए कि तू किसके ताबे है बोलो, इमाम के ताबे है। तो इमाम रुकू में जाए तो फौरन रुकू में जाए, इमाम रुकू से उठे तो फौरन रुकू से उठ जाए, इमाम के आगे आगे भी ना करे, इमाम से इमाम इमाम क्या इमाम रुकू में जाने से पहले आप रुकू में चले गए, इमाम के उठने से पहले आप ही उठ गए, ये भी नाजायज़ है। ये इमाम की मुखालफत हो गई, ये इमाम की क्या हो गई, ये इमाम की मुखालफत हो गई। इस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से वईदें नाजिल फरमाई कि तुम अपने इमाम के आगे नमाजियों के आगे से ना जाओ, इसी तरह से अपने इमाम के आगे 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 रुकनों को अदा ना करो, तो ये नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस समझ में आ गई, इन नमाज उइलल इमाम लियुतम बिही, वइदा वइदा कब फइदा कब्बरा फकब्बिरु वइदा करा फअंसितु वइदा करा गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दालीन फकूलू आमीन वइदा रकअ फरकअ वइदा सजद फसजुदू। समझ में आई हदीस? तो इसके अंदर अल्लाह के रसूल ने साफ साफ अल्फाज में कह दिया है। तीसरी दलील, चौथी दलील, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल इमामु ज़ामिनुन। क्या फरमाया? अल इमामु ज़ामिनुन, इमाम ज़ामिन है, इमाम जिम्मेदार है, इमाम क्या है, जिम्मेदार है मुक्तदियों का। सारी चीज़ें हमने इमाम के कंधे पर डाल दी है और हम मार्केट में घूमेंगे, अभी हम पीछे हैं शॉपिंग करने के लिए जाएंगे, सारी जिम्मेदारियां रखा, तीसरी चल रही क्या, चौथी चल रही, दूसरी चल रही क्या, पहली चल रही, ये कौन देखेगा? इमाम देखेगा, हमारी जिम्मेदारी नहीं है। कान में आवाज़ आ गई अल्लाह अकबर तो रुकू में चले जाओ, समी अल्लाह लिमन हमीदा तो रुकू से उड़ जाओ, क्या पढ़ रहे हैं क्या नहीं पढ़ रहे हैं, रकात कितनी चल रही है, इमाम साहब ने जोहर की तीन रकात पर सजदा सलाम फेर दिया, दुआ हो गई, हजरत बाहर भी चले गए, किसी को कुछ खबर ही नहीं है, एक दूसरे क्या कुछ हुआ क्या, नहीं कुछ हुआ क्या, ऐसा जल्दी से हो गया यार, वो एक लतीफ़ा नहीं है कि इमाम साहब ने तीन रकात नमाज पढ़ा, नमाज पे सलाम फेर दिया, उसके बाद एक मुक्तदी खड़ा हो गया, कहा कि हजरत आपने तीन ही रकात नमाज पढ़ाई, चार नहीं। इमाम साहब कह रहे नहीं भाई चार पढ़ाई, सारे लोग कह रहे नहीं चार पढ़, नहीं तीन ही पढ़ाई। बोले क्या दलील? मैं रोज़ाना अपने जो है मेरी चार दुकानें हैं, जोहर के अंदर चारों दुकानों का हिसाब करता हूँ, आज तीन ही दुकान का हिसाब हो गया, एक का बाकी है अभी तो इमाम साहब की एक रकात अभी बाकी है। तो अल इमामु ज़ामिनुन का मतलब ये नहीं कि सारी चीज़ें, क्योंकि इमाम अल्लाह के सामने खड़ा है तो तुम भी किसके सामने खड़े, मुक्तदी भी किसके सामने खड़े, अल्लाह के सामने खड़े। बस किसी बड़े के पास जब जाया जाता है तो एक तरीका है, एक कानून है कि किसी एक को आगे किया जाए और उसके पीछे अदब से खड़े हुआ जाए ताकि वो बात करे, ये अदब का लिहाज है, ये अदब का तकाजा है। तो प्यारे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अल इमामु बोलो, एक छोटी सी हदीस है, बोलो ना याद हो जाएंगी, अल इमामु ज़ामिनुन, इमाम क्या है, जिम्मेदार है, इमाम जिम्मेदार है। तो इमाम की किरात मुक्तदी की किरात हो गई, इमाम को हमने जिम्मेदार बना दिया है। अब इसमें और भी तीन चार चीज़ें हैं जो आपको समझ में आ जाएंगी कि किस तरह से इमाम जिम्मेदार है। इमाम ने अगर जोहर की नमाज में सजदे तिलावत किया, इमाम ने अगर जोहर की नमाज में सजदे तिलावत किया, आपको सुनाई दिया इमाम जोहर की नमाज पढ़ा रहा है खामोशी में और सजदे तिलावत हजरत ने शुरू कर दी और सजदे तिलावत पढ़ लिया तो आपको सुनाई दिया, आपने पढ़ा भी नहीं और सुनाई भी नहीं दिया, तो इमाम सजदे तिलावत करेगा कि नहीं करेगा?
सजदा करें, तुम क्या करोगे? अरे इमाम ने सजदा किया, सजदे तिलावत किया है ना, तुमने थोड़ी किया है, तुम सजदा क्यों करोगे? क्योंकि आप किसके ताबे हैं। तो इमाम के सजदे तिलावत का सजदे तिलावत पढ़ना वो सजदे तिलावत को वाजिब कर देता है, तो इमाम का सूरह फातिहा पढ़ना तुम्हारा सूरह फातिहा पढ़ना नहीं होगा? सीधी सीधी बात। दूसरी बात, इमाम अगर बावजू है तो अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा ना खास्ता अगर इमाम बेवजू है तो तमाम मुक्तदी, 4000 नहीं 40000 मुक्तदी है उसके पीछे, और बावजू नहीं बल्कि बागुसल है, तब भी नमाज किसी की नहीं होंगे। क्यों नहीं हो रही? क्या आपको वजू नहीं है? क्या आपको गुसल नहीं है? आप सब कुछ है, इसके बावजूद नमाज क्यों नहीं हो रही आपकी? इसलिए कि हमारा जो जिम्मेदार है वो हजरत क्या है? बगैर वजू के है। समझ रहे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल इमाम ज़ामिनून, इमाम ज़ामिन है। इमाम ने नमाज के अंदर ऐसी गलती की जिससे सजदे 100 वाजिब होता था, लेकिन मुक्तदी ने नहीं की, मुक्तदी की सारी तवज्जो नमाज के अंदर थी, एक भी गलती उसने नहीं की, लेकिन इमाम ने ऐसी गलती की जिससे सजदे 100 वाजिब होता था, तो बोलो इमाम सजदे 100 करेगा कि नहीं करेगा? करेगा। तो इमाम सजदे 100 करेगा, आप क्या करेंगे? मुक्तदी भी सजदे 100 करेगा, क्यों करेगा? आपसे कोई गलती हुई है? मुक्तदी से कोई गलती हुई है जिससे सजदे 100 वाजिब हो जाए? नहीं हुए, फिर क्यों कर रहे हो? इसलिए कि मुक्तदी किसके ताबे है? इमाम के ताबे है। मुक्तदी किसके ताबे है? इमाम के ताबे है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने ऐसी ज़बरदस्त फिरासत अता फरमाई थी, बहुत ज़बरदस्त, पढ़ो उनकी ज़िंदगी, मुत्तबे सुन्नत थे, ताबईन में से है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। सहाबा को देखा है, किताबों में लिखा है कि 19 सहाबा को देखा है। हज के लिए आए थे एक दफ़ा, किसके लिए? हज के लिए। तो दूसरे अइमा इकराम भी आए थे, इमाम औज़ई, सुफियान इब्ने उयैना वगैरह, और भी बड़े बड़े इमाम आए थे। उन लोगों का मसलक ये था कि इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़नी चाहिए, मुक्तदी को चाहिए कि इमाम के पीछे क्या पढ़े? सूरह फातिहा पढ़े। लेकिन इमाम अबू हनीफा का मसलक क्या है? इमाम के पीछे मुक्तदी सूरह फातिहा नहीं पढ़ेगा, यह उनका मसलक था। तो उन लोगों ने हज के मौसम में इमाम अबू हनीफा को देखा, अरे ये वही वही है जो कहता है कि इमाम मुक्तदी को सूरह फातिहा नहीं पढ़नी चाहिए। सब लोगों ने उनको घेर लिया, कहा कि हजरत आप तो इतने बड़े इमाम हो के आपने ये कैसे कह दिया, हालांकि अल्लाह के रसूल की तो साफ हदीस है कि ला सलात अली मल्लम यकरा बिफातिहतिल किताब, उस शख्स की नमाज ही नहीं होती जो क्या ना करे, सूरह फातिहा ना पढ़े। तो आप कैसे कह रहे हैं कि सूरह फातिहा के बगैर भी नमाज होती है मुक्तदियों की? हमें आपसे मुनाजरा करना है, आज मुनाजरा करते हैं। अगर आप जीत गए हम अपना मसला छोड़ देंगे, अगर हम जीत गए तो आप अपना मसला छोड़ दोगे। हजरत ने कहा ठीक है। कितने लोग थे? 4। कहा कि अभी मैं बात करूंगा, मैं अकेला, तुम 4, ये तो गलत हो गया ना। तो एक काम करते, तुम 4 में से कोई एक अपना जिम्मेदार बना दो जिससे मैं बात करूं। तो चारों ने मिलकर मशवरा किया, और मशवरे में तय हुआ कि इमाम औज़ई रहमतुल्लाह अलैह इमाम अबू हनीफा से मुनाजरा करेंगे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि आपका जो मुक्तदा है, जिसकी आप इक्तदा करने वाले हैं, आपके तरफ से जो आया है मेरे साथ मुनाजरा करने वाले, ये इमाम औज़ई है। बराबर सब लोगों ने कहा कि हाँ ये हमारे तरफ से होंगे। कहा कि ये अगर हार गए इनकी शिकस्त आप शिकस्त तस्लीम करोगे? कहा कि हाँ। अगर ये जीत गए तो इनकी जीत आप जीत तस्लीम करोगे? कहा कि हाँ। कहा कि हो गया मुनाजरा, मुनाजरा हो गया ना, कि जब तुम इमाम औज़ई की शिकस्त को अपनी शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं तो हम भी कहते हैं कि इमाम का फातिहा पढ़ना मुक्तदी का फातिहा पढ़ना हो गया ना, अलग से फिर मुक्तदियों को पढ़ने की जरूरत क्या है? इसलिए कि जब कह दिया अल्लाह के रसूल ने कि इमाम ज़ामिन है, तो वो अल्लाह के सामने खड़े हो गए। जब वो अल्लाह से बातें कर रहे हैं, वो अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा रहे हैं, अल्लाह के सामने तिलावत कर रहे हैं, तो मुक्तदियों का भी क्या हो गया? पढ़ना सूरह फातिहा, किरात करना, सब क्या हो गया? मुकम्मल हो गया। एक और चीज, जिस तरह से जो हजरात कहते हैं कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। अभी एक शख्स आए, इमाम साहब रुकू में चले गए, अल्लाहु अकबर,
अब रुकू में आए देख कर तो आप लोग क्या करते हैं? इमाम रुकू में जब जाए जाता हुआ देखे तो आप क्या करते हो? जल्दी तेज़ी से आते हो और सब में खड़े होते हो और अल्लाह अकबर कह के पहले सूरह फातिहा पढ़ेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम गैरिल समीअल्लाहु लिमन हमिदा। क्या हो गया? ऐसा होता है क्या करते हो? इमाम रुकू में चला गया तो आप भी रुकू में। अल्लाह के रसूल ने फरमाया फअदरक अर्रुकुअ, जिस शख्स ने रुकू को पा लिया फअदरक अर्रकअ, उसने रकअत को पा लिया। जिसने रुकू को पा लिया उसने रकअत को पा लिया। जिसने तशहुद को पा लिया उसने जमात को पा लिया। अल्लाह के रसूल की हदीस है। तब रुकू में गया, ये रुकू में जा सीधा इमाम के साथ में शामिल हो गया। अब तो सूरह फातिहा पढ़ी नहीं है तूने, अब तेरी नमाज होंगी कि नहीं होंगी? बोलो होंगी ना। सांप सिर्फ सीधी सीधी समझ में आ रहा है, तुम भी कहते हो कि होंगी, सभी कहते होंगी, फिर कैसे हो रही है? सूरह फातिहा तो पढ़ी नहीं आपकी, आपने रकात भी शामिल हो रही है, नमाज भी हो रही है, फिर कैसे हो रही है नमाज? मानो ना, सीधा सीधा अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया है कि अल इमाम ज़ामिनुन। इमाम क्या होता है? ज़ामिन होता है, जिम्मेदार होता है। ये जो इख्तलाफी मसला है किरात खलफल इमाम का, यह मसला जो है पहले ज़माने में भी इख्तलाफ होता था, लेकिन इख्तलाफ बड़े अदब के दायरे में होता था। अब इख्तलाफ के साथ साथ मुखालफत भी होती है। क्या होती है? इख्तलाफ के साथ साथ मुखालफत भी होती है। जिसका मसलक अपने मसलक से जुदा है वो मेरा दुश्मन है, वो मेरा भाई नहीं है। मस्जिद में आने वाले बहुत सारे मुक्तदी होते हैं, बहुत सारे नमाजी होते हैं। कोई सीने पे हाथ बांधता है, कोई नाफ के नीचे हाथ बांधता है, कोई ज़ोर से आमीन कहता है, कोई आहिस्ता से आमीन कहता है, कोई फातिहा के पढ़ने को अफजल समझता है, कोई फातिहा के न पढ़ने को अफजल समझता है। ये मसला अपनी जगह, ये इख्तलाफी मसला अपनी जगह। लेकिन बाज़ लोगों का ये जो तरीका होता है ना कि जिसने ज़ोर से आमीन कहा या जो आहिस्ता से आमीन कह रहा है उसको खुजा कर कहेंगे कि भाई ज़ोर से कहे, जो ज़ोर से कह रहा है उसको आंखें दिखाकर ये क्या कहा ये, और जो सीने पे हाथ नहीं बांधता है उससे कहेंगे कि भाई तेरी तो नमाज ही नहीं हो गई, तूने सीने पे हाथ कैसे, नाफ के नीचे हाथ कैसे बांधा, तूने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी तो तेरी नमाज ही, ये फतवे लगाए जाते हैं। मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि अल्लाह के बंदो, जितने मस्जिद में आए हैं ना वो 1 से 2% मुक्तदी है, लेकिन जो नहीं आए ना वो 98% मुक्तदी है, उनके बारे में क्या फतवा लगाएंगे? नहीं, वो बहुत अच्छे हैं। वो क्या है? जिसने पूरी नमाज ही नहीं पढ़ी है वो बहुत अच्छे हैं, और जो नमाज को बिचारे आ रहे हैं और नमाज के लिए खड़े हो रहे हैं, चाहे ऊपर बांधे कि नीचे बांधे, जोर से कहे कि आहिस्ता कहे, अल्लाह के सामने खड़े होकर नमाज तो पढ़ रहे हैं, ये इसकी नमाज ही नहीं होगी, इसने हनफी मसलक पे नमाज पढ़ी है, इसने शाफी मसलक पे नमाज पढ़ी है, इसकी नमाज ही नहीं होगी। और जिसने कोई मसलक पे नमाज ही नहीं पढ़ी उसका क्या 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 बोलो? एक शख्स मुझसे कहने लगा, मुझे बहुत गुस्सा आता है जो लोग कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ते हैं। मैंने कहा फिर उन लोगों के ताल्लुक से तो आपका तो खून खौलता होगा जो नमाज ही नहीं पढ़ते। अरे नहीं, फिर गुस्सा आता है तो घर पर रहो, अरे प्यार से समझाओ ना, गुस्सा आने का मतलब क्या हुआ? उसकी कोई और मजबूरी होगी? बगैर ठोकी टूपी के नमाज पढ़ता है, मेरा दिमाग खोल जाता है। तो हजरत मस्जिद में नहीं आए तो इत्तेदाल पे आओ। किस पे आओ? उम्मत पहले से गुमराही की तरफ जा रही है, बातिल ताकतें उचकने के लिए तैयार बैठी है, और हमारे इख्तलाफी ख़त्म नहीं हो रहे। ये हनफी, ये शाफी, ये अहले हदीस, ये बरेलवी, ये फुला और ये ढींगा, हम इसी में उलझ के रह गए। और बातिल ताकत, इमाम अल्लामा इकबाल कहते नहीं, देवबंदी ने कहा कि बरेलवी काफिर, बरेलवी ने कहा कि देवबंदी काफिर, एक काफिर है जिसने मुझे मुसलमान कहा। वो काफिर है जो बरेलवी को भी मुसलमान कहता है, वो काफिर है जो देवबंदी को भी मुसलमान कहता है, वो काफिर ही है जो अहले हदीस को भी मुसलमान कहता है, लेकिन जो मुसलमान है वो अहले हदीस को और फुला को और ढिगा को क्या कहते हैं? काफिर। कुफर के फतवे लगा रहे हो रहा है कि नहीं हो रहा है मार्केट में? बोलो
ऐसा तो होना चाहिए कि नहीं होना, थोड़ा इत्तेदाल पे आओ, किस पे आओ, इत्तेदाल पे आओ। उम्मत पहले से बहुत परेशान है, जो आए है उसको सीने से लगाओ, जो आए है उसको सीने से लगाओ। भाई अल्लाह का बंदा है, नमाज कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह की है, उलमा इख्तलाफ, उलमा का इख्तलाफ रहमत है, तुम्हारा नहीं है, तुम्हारे झगड़े हो जाएंगे। इख्तलाफ़ुल उलमा ये रहमतुन कहते हैं ना कि उलमा का इख्तलाफ रहमत है, कहा कि इख्तलाफ रहमत है, वो अलग टाइप का इख्तलाफ जो ये अइम्मा के माबेन होता था। तो देखो ये इमामों का इख्तलाफ जब हुआ तो हमको, हमारे लिए राहें खुल गई ना, आहिस्ता कहने वालों के लिए आहिस्ता कहने, जिसको आहिस्ता में मज़ा आता है उसको एक मसलक मिल गया, जिसको ज़ोर से कहने में मज़ा आता है उसको ज़ोर से कहने वालों का रास्ते मिल गए। जिस मंजिल पे जाने के लिए रास्ते ज़्यादा हो ना, वो मंजिल आसान हो जाती है। तो उनका इख्तलाफ ये रहमत है, हमारा तुम्हारा नहीं, हमारा इख्तलाफ अलग रहता है। दो मिनट मसाइल पे बात करेंगे, उसके बाद गाली गलौज शुरू हो जाएगी। तेरी तो साले जहाँ समझ में नहीं आया वहाँ हजरत क्या हो गए, अपने हकीकत पे आ गए। हाँ अच्छा तेरे को दिखा था, रुक, ये नहीं होना चाहिए। ये मैं देखकर आया हूँ, देखता हूँ, आपने भी देखे होंगे, बहुत ऐसा होता कि नहीं बताओ। मस्जिदें कितनी खाली है, दो सब ढाई सब भरी हुई है और बाकी की मस्जिदें पूरी की पूरी खाली है, लेकिन जिसको देखा है कि भाई जिसने ज़ोर से आमीन कहा, जिसने आहिस्ता कहा, जिसने फातिहा पढ़ी नहीं पढ़ी उसको देखा है, तो दिमाग में उसका एक नफरत सी चेहरा बैठ गया और बाहर निकल गया बंदा। देख नमाज को आते हुए उसको बाहर बैठा हुआ देखा, बाहर जाने के बाद भी उसको बाहर बैठा हुआ देखा, लेकिन फिर भी उसके कंधे पर आता और भाई खैरियत है, अरे वो भाई है, ये कौन है, ये कौन है, ये भी तो भाई है ना। फिर बाज़ लोग क्या होते हैं मालूम, इससे मुतनफ़िर हो जाते हैं, भाई छोड़ ही दो, मैं कंफ्यूज हो गया, ऐसी नमाज पढ़ू कि वैसी नमाज पढ़ू, छोड़ दो, हम अपने नमाज नहीं पढ़ते, घर में ही नमाज पढ़ते हैं। फिर हर कोई अपनी अपनी डेढ़ ईंट की मस्जिद बना लेता है। तो इत्तेदाल पे आओ, इख्तलाफ अपनी जगह, इख्तलाफ को इख्तलाफ की हद तक रहना चाहिए, वो इख्तलाफ मुखालफत नहीं होनी चाहिए। बाज़ लोगों का मिजाज क्या होता है, थोड़ा सा दीन, थोड़ा सा मसला, थोड़ी सी मालूमात जब आ जाती है ना, अपने आप को क्या समझते हैं, मुफ्ती समझते हैं, क्या समझते हैं, मुफ्ती समझते हैं। फिर जो मुफ्ती है ना उसको क्या समझते हैं, मुफ्त वाला है। उसको कुछ नहीं समझते, तो ये भी नहीं होना चाहिए। मालूम है फिर भी इसके बावजूद, जितना मालूम है दूसरों के, जो आलिम है आठ आठ साल दस दस साल मदारिस के अंदर पढ़कर आए हैं, इल्म हासिल कर आए हैं, उनके मुकाबले में तो तुम लोग ने जितना पढ़ा है वो तो कमी है ना। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को तवाज़ु पसंद है, तवाज़ु क्या है, पसंद है। नहीं मालूम है तो खामोश रहना चाहिए, और मालूम है तो उसका अंदाज़ भी अलग होना चाहिए, पूछने का सवाल करने का अंदाज़ भी क्या होना चाहिए। फ़सअलु अहला ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, कुरान कहता है नहीं मालूम है तो जिसको मालूम है उससे पूछो। क्या हो रहा है, जिसको मालूम है क्या होना चाहिए, जिसको नहीं मालूम है वो उनसे पूछे जिसको मालूम है। तो आज से इंशाअल्लाह इस बात पर मुआशरे के अंदर पॉजिटिव वाली जो थिंकिंग है ये हम पेश करेंगे, करेंगे ना इंशाअल्लाह। मेरे इख्तलाफ के बाद ये कहने का मकसद यही था, गुज़िश्ता जुमा को भी मैंने कहा था कि आमीन बिल जहर, आमीन बिल सिर वाला जो मसला है ये अफजलियत और मफजूलियत का मसला है, जवाज और अदम जवाज का मसला नहीं है। इतना बड़ा मसला नहीं है कि जिस पर हम कहें कि भाई तेरी नमाज होती है या नहीं होती है। हाँ बस तरीका थोड़ा अलग अलग है सबका। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन बातों पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم صل على سيدنا محمد واله الف الف مره اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم زدنا اللهم زدنا ولا تنقص علينا اللهم اكرمنا ولا تهنا اللهم اعطنا ولا تحرمنا اللهم اثرنا ولا تؤثر علينا
اللهم ارزقنا وارزق عنا يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا ذا الجلال والاكرام اے کریم اللہ اے رحیم اللہ اے مہربان اللہ اے شفیق و مشفیق اللہ اے حنان اللہ اے منان اللہ اے زمین و آسمان کو پیدا کرنے والے اللہ اے زندگی اور موت کے مالک اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما ہمارے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما اے اللہ اے اللہ ہم بے شک اس بات کے لائق تو نہیں تھے کہ تیرے قرآن کریم کو پڑھے سنے سمجھے لیکن اے اللہ تو نے ہم کو ہدایت دی تو نے ہم کو توفیق عطا فرمائی یہ تیری ذرہ نوازی ہے یہ تیرا احسان ہے اے کریم اللہ ہم تیرا اس بات پر شکر ادا کرتے ہیں اے اللہ تیرے آسمان سے نازل ہونے والی کتابوں میں سب سے آخری کتاب سب سے آخری کتاب کا پہلا سبق سورۃ الفاتحہ اے اللہ کئی ہفتوں تک چلتا رہا اے اللہ اس کے بیان کرنے میں اس کو سنانے میں اے اللہ میں مانتا ہوں اقرار کرتا ہوں کہ بہت سی خطائیں ہوئی ہوں گی اے اللہ ہمیں معاف کر دیجئے اے اللہ معاف کر دیجئے اور جو باتیں بھی بیان کی گئی ہیں اے اللہ تجھ سے التجا کرتے ہیں سب پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما سب پر عمل کرنا آسان فرما سب کو سمجھنا آسان فرما اے اللہ اس میں ایک جملہ آیا تھا ہدایت ہدایت کاملہ اے اللہ ہدایت کاملہ عطا فرما دیجئے اے اللہ ہدایت کاملہ عطا فرما دیجئے اے اللہ یہ سفر بڑا لمبا چلا اے اللہ ہماری اس سفر کو کل قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بنا دے مغفرت کا ذریعہ بنا دے اے اللہ بیٹھنے والوں کو ہدایت عطا فرما اے اللہ ان کے بیٹھنے کو قبول فرما ان کے سننے کو قبول فرما ان کے محنت کو قبول فرما ان کے قربانیوں کو قبول فرما اے اللہ ان کے نسلوں میں عالم دین پیدا فرما ان کے نسلوں میں حافظ قرآن پیدا فرما ان کے نسلوں میں مفسر قرآن پیدا فرما اے کریم اللہ اے کریم اللہ ان کے سینے کو نور سے بھر دے اے اللہ ان کے سینوں کو نور سے بھر دیجئے اے اللہ اے نہ میری محبت میں اے اللہ نہ کسی اور کی محبت میں آئے ہیں اے اللہ یہ صرف اور صرف تیری اور تیرے کلام کی اور تیرے قرآن کی محبت میں آئے ہوئے ہیں اے اللہ ان کے جمع ہونے کو قبول فرما ان کے جمع ہونے کو اور ان کے جمع ہو کر بیٹھنے کو قبول فرما بے انتہا پسند فرما اے اللہ تیرے حبیب نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلما سب سے بہترین مخلوق میں وہ بندہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے اے اللہ ہمیں بھی تیرے نظروں میں بہترین بنا دیجئے اے اللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ تجھے منا لے تو راضی ہو جائے اے اللہ وہ کام کرے جس سے تو خوش ہوتا ہے اے کریم اللہ ہماری کوششوں کو قبول فرما اے اللہ اس کوششوں کے کرنے میں کبھی دائیں بائیں بھٹک جائے اے اللہ کبھی ادھر ادھر ہو جائے اللہ سنبھال لیجئے گا اور خطائیں معاف کر دیجئے گا اے اللہ اس لیے کہ ہم کمزور بندے ہیں اے اللہ ہم اپنے قوی ہونے کا اور اپنے دعویٰ طاقتور ہونے کا دعویٰ نہیں کرتے اے اللہ ہم تو اپنے کمزوری کا اقرار کرتے ہیں ہم اپنے جرم کا اقرار کرتے ہیں اے اللہ ہم اپنے خطاؤں کا اقرار کرتے ہیں اے اللہ جب کوئی مجرم اپنے جرم کا اقرار کرے اس کی سزا کم ہو جاتی ہے اے اللہ ہم بھی اپنے جرم کا اقرار کرتے ہیں اے اللہ ہمیں معاف کر دیجئے اے کریم اللہ ڈر لگتا ہے کبھی کبھی وہ آیت جب پڑھتے ہیں وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ کل قیامت کے دن اعلان کیا جائے گا کہ اچھے لوگ الگ صف میں کھڑے ہو جائیں اور جتنے بھی مجرمین ہیں اے اللہ جو اعلان کریں گا کہ وہ مجرمین الگ کھڑے ہو جائے اے اللہ ڈر لگتا ہے کہ ہم ان کے صف میں کھڑے نہ کر دیے جائیں اس لیے کہ ہماری ساری کرتوتیں ہمارے رات ہمارے دن ہمارے معاملات ہمارے معاشرت ساری کی ساری تجھ کو ناراض کرنے والی ہے مجرموں کے سب میں اول درجے میں کھڑے ہونے والی حرکتیں ہیں اے اللہ ہمیں معاف کر دیجئے اے اللہ تیرے حبیب کے تیرے لاڈلے کے صدقے ہمیں معاف کر دیجئے پیارے اللہ ہمیں معاف کر دیجئے اے کریم اللہ امت کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما امت بہت زیادہ غافل ہو چکی ہے قرآن کریم ان کو پڑھنا اچھا نہیں لگتا سیکھنا اچھا نہیں لگتا اے کریم اللہ ان کو قرآن سیکھنے کی قرآن کو سننے کی قرآن کو سمجھنے کی ہدایت اور توفیق عطا فرما اے اللہ انہیں موبائل اچھا لگتا ہے اے کریم اللہ اس لیے کہ دنیا بڑے جگمگاہٹ کے ساتھ بڑے چمک دھمک کے ساتھ آتی ہے کیا کرے لپک جاتے ہیں اے کریم اللہ ہمیں معاف کر دیجیے اے
करीम अल्लाह हमें मुआफ़ कर दीजिए, अल्लाह हमें मुआफ़ कर दीजिए, अल्लाह इस कुरान करीम के जितने भी बरकात हैं हमें अता फरमा दीजिए, हमें अता फरमा दीजिए। ए अल्लाह जो मांगा अता फरमा, जो मांगने से रह गया तू जानता है कि हमें क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए, अल्लाह वो भी अता फरमा। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मद अम्मा व अहलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।